नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर ए नीरज अपने चैनल बाबा होम्यो निलय में आप सभी का यथोचित अभिवादन करते हैं। आज हम लोग जानेंगे खराटे का घरेलू इलाज। ये जो स्नोरिंग की समस्या है उसको ठीक करने में जो घरेलू इलाज सबसे कारगर है उसी को आज मैं बताने जा रहा हूँ। यह जो सोते समय नाक से जो अपेक्षाकृत अधिक आवाज आने लगती है उसी को हम लोग खराटे कहते हैं। और इस खराटे का ऐसा इलाज मैं बताने जा रहा हूं जो आपकी इस समस्या से हमेशा के लिए मुक्त कर देगी। बहुत ही अच्छी इलाज है। खराटे का जो समस्या है यह अब इतनी सामान्य होती जा रही है कि लोग इसे बीमारी समझना भी अब छोड़ सा दिए हैं। यह खराटे की जो समस्या है इस समय में, वर्तमान के समय में इसकी समस्या अधिक हो गई है। बहुत सारे लोग स्नोरिंग की समस्या से पीड़ित, बहुत सारी मेडिसिन लेते हैं फिर भी यह समस्या जल्दी ठीक नहीं होती। आज मैं इस समस्या का बहुत ही सटीक इलाज बताने जा रहा हूँ। मैं स्नोरिंग क्यों होती है, खराटे की समस्या क्यों आती है और स्नोरिंग के लेकर इसके विस्तृत रूप में आज न जाकर मेडिकल साइंस के और सारे भागों में न जाकर मैं आज केवल इलाज बताने जा रहा हूँ, वो भी घरेलू इलाज। और आप बगैर स्किप किए इस वीडियो को पूरी तरह से देख लेते हैं तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप इस समस्या से ठीक हो जाइए। इस तरह तो बहुत सारे कारण होते हैं खराटे की समस्या आने का, लेकिन मुझे 2-3 कारण ही विशेष रूप से लगता है कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे पहली है मोटापा। अगर आप मोटापे के शिकार है तो यह समस्या आप में निश्चित तौर पर आ जाती है। दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है वह है थकान। अगर आप मेहनत अधिक कर रहे हैं उसके बाद जो नींद आती है उसमें खराटा आने की संभावना सबसे अधिक रहती है। और तीसरी है अगर आपको नाक में कोई इन्फेक्शन हो गई, कोई समस्या है, तभी खराटे की समस्या हो सकती है, आ सकती है। इसका घरेलू इलाज बताने जा रहा हूं जो आपको लगभग 100% फायदा करेगी और आपको इस समस्या से मुक्त कर देगी। इसमें आपको बहुत लाभ देगी। यह जो उपाय मैं बताने जा रहा हूं वो भी मात्र एक ही उपाय आपको करने के लिए बताने जा रहा हूं, और इसको अगर आप प्रयोग करते हैं तो निश्चित तौर पर आप इस समस्या से मुक्त हो जाएंगे। आपको बहुत अधिक लाभ होगी, मुझे पूर्ण विश्वास है। मैंने कई लोगों को यह उपाय अपनाने को बोला और इससे वे बहुत लाभान्वित हुए, उनको इस समस्या में बहुत लाभ हुआ। आप भी अगर यह समस्या से पीड़ित हैं तो मेरे उपाय को कीजिए और इस समस्या में आप राहत पा सकते हैं। यह बहुत ही कारगर है। आप हजारों रुपए खर्च किए हैं मेडिसिन पर, लाभ नहीं हुई है, लेकिन यह उपाय आपको लाभ पहुंचाएगी। आपकी समस्या में यह कमी लाएगी और धीरे धीरे पूर्ण रूप से ठीक भी हो जाएगी। अगर आपको खराटे की समस्या है तो आपके साथ सोने वाले को कितनी प्रॉब्लम होती होगी शायद आपको मालूम नहीं चलता हो। वे आपकी इस खराटे की समस्या से सो नहीं पाते, उन्हें झुंझलाहट होने लगती है और वह अंत में तंग आकर आपको जगा देता है। आप नींद से जगने के बाद आपको कितनी अंदर से क्रोध आती होगी, कितना आपको दुख पहुंचता होगा। एक गहरी नींद में सोए हुए व्यक्ति को अगर कोई जगा दे तो कितना तकलीफ होगा। वह व्यक्ति जगाना नहीं चाह रहा है, लेकिन आपके या खराटे की जो समस्या है उसको लेकर उसको प्रॉब्लम हो रही है, वो नहीं सो पा रहा है और विवश होकर वह आपको जगा देती है। दोनों को दिक्कत होती है, इसलिए खराटे की समस्या को ठीक करना जरूरी होता है। खराटे की जो समस्या है, अगर आप में मोटापे की प्रॉब्लम नहीं है, नाक में कोई इन्फेक्शन नहीं है, थकान भी, मेहनत की काम भी आप अधिक नहीं करते, फिर भी अगर खराटा आ रही है तो हृदय रोग, हार्ट डिजीज की संभावना रहती है, आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस खराटे की समस्या को ठीक करने में जो सबसे कारगर घरेलू उपाय है वह है पिपरमेंट ऑयल, पुदीने का तेल। इस पुदीने के तेल के प्रयोग से ही आप इस समस्या से मुक्त हो सकते हैं। यह एकमात्र अगर उपाय आप कर रहे हैं तो यह आपकी पुरानी समस्या जो बहुत दिनों से आ रही है और इस समस्या के चलते आपके साथ सोने वाले लोगों को भी प्रॉब्लम हो रही है, आपको इसमें बहुत लाभ होगी।
इस पिपरमेंट ऑयल को आपको प्रयोग कैसी करनी है, आइए इसे जान लेते हैं। उससे पहले आपसे आग्रह है कि जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही मेरे चैनल बाबा हुए नीले को यूट्यूब पर सर्च करके वहां पर आए, वहां पर ढेर सारी बीमारियों के इलाज से संबंधित जानकारियां होम्योपैथ और घरेलू माध्यम के द्वारा दी गई है, आप इसका लाभ उठा सकते हैं। फ्रेंड्स, पुदीने का जो तेल होती है, उस तेल का सोने से पूर्व एक गिलास गुनगुने पानी में कुछ बूंद आप पुदीने का जो तेल होती है उसका डालें और उस गुनगुने पानी मिली जो पिपरमेंट ऑयल होती है उससे गलाला कर डेली सोने से पहले उसी पानी से आपको गलाला करनी है। और जब आप सोने जा रहे हैं तो जो पिपरमेंट ऑयल है उसकी कुछ बूंदे आपने हथेली पर ले या उंगली पर लगाकर आप अपने नाक के जो छिद्र है उसके पास में लगा सकते हैं। यह 2 प्रयोग आपको करनी है। पिपरमेंट ऑयल गुनगुने पानी में डालकर आपको गलाला करनी है और उसी पुदीने का तेल को आपको नाक के आसपास लगानी है। इसे सोने से पूर्व करनी है। आप देखेंगे कुछ दिनों के बाद ही आपकी यह समस्या में बहुत कमी आ गई है, आप अच्छा महसूस कर रहे हैं और साथ सोने वाले को भी प्रॉब्लम कम हो रही है। इस प्रयोग को लगातार करते हैं तो कुछ दिनों के बाद आपकी यह समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बहुत ही कारगर। थैंक यू, धन्यवाद।